अगर जैगुआर और मस्टैंग अपनी कंपनी में एनिमल्स के नाम यूज ना करते तो शायद आज इनकी हाइप उतनी नहीं होती। बट क्या रीजन है कि कुछ ब्रांड्स एनिमल्स के नाम को यूज करते हैं? पहला, पावर का सिंबोलिज्म। जब कंपनी अपनी कार का नाम जैगुआर या मस्टैंग रखते हैं तो वो स्पीड, एग्लिटी और पावर को रिप्रेजेंट करते हैं और एक ऐसा फील जो ड्राइवर अंदर से फील करता है। दूसरा, इमोशनल ब्रांडिंग। क्या है कि इंसान हमेशा एनिमल से इंस्पायर्ड रहा है। अगर एक कार का नाम एनिमल से तो वो इंस्टेंटली माइंड में रिवॉल्व कर जाता है और ये इमोशनल कनेक्शन ब्रांड को और पावरफुल बना देता है। और तीसरा, मार्केट डिफरेंशिएशन। कार का नाम नंबर या कोई रैंडम वर्ड्स रहता तो ज्यादातर लोग उसको याद नहीं रख पाते हैं, लेकिन अगर कोई कार का नाम एनिमल से तो वो इजीली भुलाया नहीं जा सकता है। अब आपके हिसाब से कौन सा एनिमल एक कार का परफेक्ट नाम बन सकता है?